मुस्कुराएगी भी क्यों ना, क्योंकि वो कर्नाटका बुलडोजर्स के कैंप में है। यहां पे एक और बहुत डेलिकेट स्ट्रोक, एक और रन की गति में कोई नहीं मिलता हुआ। 150 15 ओवर के आसपास बना लेना तारीफ करनी होगी। अपनी कैपेसिटी का, अपनी कैपेबिलिटी का पूरा अंदाजा है इस टीम को, खासकर हर एक प्लेयर को। और क्या शॉट है, डेलिकेट। जानते हैं कि राजीव को स्ट्रोक टू स्ट्रोक मैनेज नहीं कर पाएंगे। अपनी क्लास दिखाई सुदीप ने। ये करीबी मामला आप दिया गया है, क्योंकि फुल बॉल और बिल्कुल स्टंप्स के सामने आ गए थे सुदीप, लेकिन उन्होंने रेफरल यहां पे मांगा है। ये रेफरेंस का बड़ा मसला है। कितने रेफरल हैं, कितने इस्तेमाल में लाए गए हैं, कुछ अंदाजा नहीं है। नो बॉल तो नहीं है और विकेट के बीचों बीच इन स्विंग लगा है। अक्रॉस खेल गए, बॉल विकेट में पिच हुआ। ओ बिल्कुल सामने। मुझे लगता है कि बॉल मिडिल लेग पे जाके लगती जरूर। चिन्नास्वामी स्टेडियम के जितने भी दर्शक हैं वो थोड़े मायूस जरूर हो सकते हैं, लेकिन यहां पे बंगाल टाइगर्स के लिए एक बड़ा विकेट जरूर, क्योंकि सुदीप वो भी अच्छे फॉर्म में आ रहे थे। उनके विकेट का पतन और पहला विकेट मिलता हुआ उदय को। सुदीप आउट हुए 5 बनाकर। कर्नाटका बुलडोजर्स 144 पे 5। कप्तान सुदीप आउट हो चुके हैं, यानी क्रीज पे अब आए हैं जयराम कार्तिक। उनका भी सीसीएल करियर बहुत बेहतरीन। एवरेज देखिए 43.5, हाईएस्ट स्कोर 54 नाबाद केरला स्ट्राइकर्स के खिलाफ। यानी जितने भी खिलाड़ी हैं इस पूरे लाइनअप में, सब में बहुत अच्छी बैटिंग की काबिलियत है। इसी वजह से सबसे अच्छी कंसिस्टेंट टीम रही है सीसीएल के इतिहास में। ओ मिसफील्ड, वहां पे विकेट काफी तेज है, वहां पे प्रैक्टिस पिचेस है और खास ख्याल रखना पड़ता है फील्डिंग का। वहां पे बॉल एक तो तेज हो जाती है जैसे ही उस कोने में शॉट खेला जाता है। तो ये बढ़िया देखिए, सीम से गेंदबाजी कर रहे हैं, ये इसकी जरूरत थी। इनके पहले गेंदबाजी क्यों नहीं कराई गई? इन नया गेंद को अगर उदय को दिया जाता तो शायद कुछ अलग ही कहानी होती। एक ही उम्मीद है यहां पे बंगाल टाइगर्स के लिए, वाइड का इशारा होगा कि विकेट्स लेते रहें। अगर विकेट जाते रहेंगे तो हो सकता है कि कर्नाटका बुलडोजर्स उतने शायद ना बनाए, लेकिन अगर राजीव रहें अतुल तो वो 213 क्या, इससे काफी ज्यादा भी बन सकते हैं। 12 प्रति ओवर उसकी जरूरत है अगर 213 तक पहुंचना हो, जो कि बहुत विशाल स्कोर होगा इस मैदान पे, खासकर कर्नाटका बुलडोजर्स के बॉलिंग अटैक के साथ। समझदारी की स्ट्राइक दिया राजीव को, क्योंकि राजीव जिस फॉर्म में है उसमें उनको ज्यादा देर स्ट्राइक से परे रखना भी टीम के लिए नुकसानदायक है। जब बल्लेबाज फ्लो में हो तो उसका मोमेंटम ब्रेक कर दिया जाता है, इसीलिए स्लेजिंग या गेम्समैनशिप जिसे कहा जाता है वो इस्तेमाल में लाई जाती है। एक और करारा स्ट्रोक और बिल्कुल सीधे अपने समर्थकों के बीच से भेजा। ये उनके इनिंग्स का 5वां छक्का कुल मिला के। स्लो रन डालने की कोशिश थी उदय की। मुझे लगता है कि जब एक खिलाड़ी ऐसे खेल रहा हो तो गेंदबाज भी जो है परेशान होके कुछ अलग सा करने जाता है और उसमें ये दिक्कत होती है। इसलिए कहा जाता है कि बैक टू द बेसिक्स, आप बेसिक्स पे ध्यान दें।
आसानी से 1 रन तो ले ही लेंगे। फील्डर बहुत जल्दी इस पे आए, थोड़ी सी मिसफील्ड, लेकिन फिर भी 15 रन इस ओवर में। 15 ओवर के बाद 155 पे 5। ओवर उनके जा रहे हैं। सैंडी के 2 ओवर बचे हैं, उदय के 2 ओवर बचे हैं। उदय ने भी अच्छी गेंदबाजी की पर महंगे साबित हो गए उसके बाद। राजीव 14 गेंदों में 39 रन, 278 की स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी कर रहे हैं। 5 छक्के 1 चौका। और आज ही एबी डिविलियर्स साउथ अफ्रीका के जो खिलाड़ी हैं और जबरदस्त वर्ल्ड के खिलाड़ी हैं, उन्होंने 31 गेंदों में आज वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया। ओह, बड़ा हिट, कोई चांस नहीं। ये तो कमाल की बल्लेबाजी हम देखने को मिल रही है। ऐसी क्लीन हिटिंग मैंने देखी नहीं। और एबी डिविलियर्स को ट्रिब्यूट है। तो चलिए देखते हैं सुप्रीत है वो किससे बातें कर रही है। As you can see, the stadium is buzzing with energy, and why not? It is the XXX Energy Drink CCL, and with me are some more gorgeous faces. We have with us Kriti Kharbanda, Madhuri Bhattacharya and Deepika Kamaya. And we also have the sponsor from Karnataka Bulldozers team, Chairman UTC Group, Mr. Ganga Hanumaya. Now, first of all, I have to ask ladies, if all of you Kannada actors are here, who's shooting? Everyone's at the stadium. It's more important to support the boys, so everybody's here. I think all the actors, all the actors who are playing out there needs all of us. So all of us are here to cheer our team so that they play even more better. So yes, we're here. Is there someone in particular that you are supporting here, Kriti? Pradeep is our star player. He's like a great batsman. He's actually an all-rounder. So Pradeep is our star player. And apart from that, I think everyone in our team is very, very competitive. We are one of the most competitive teams in the CCL. So I guess that everyone out here needs support, but they're like, oh, we have to win this. So everyone's cancelled shooting for a month, and all they're doing is playing cricket. Are you women competitive as actors? I am a competitive person, maybe not as an actor, but generally, like when it comes down to cricket, I know I'm really rooting for my team, and I'm a very competitive. Should we send you in next? I don't mind. Women's cricket. Would you want to take her on? The next CCL of the women's cricket team, why not? It would be fun actually, yeah. The amount of women that have come here and supported, I think it's about time. We just do CCL women. Are you girls ready for it? Of course, totally. There's another thing that confuses me, that when you have such gorgeous distraction on field, how are the players supposed to play? Well, they're used to romancing us on screen, so they don't get distracted anymore. Well, I'm new. There you go. Do you think that's making a difference? I told you people were asking about you. That's all right. Then blush. Like you need someone, when you're not playing too well, you look at the actresses and like, oh my God. Motivation, yeah, they'll get motivation by looking at us because they know we've come here only for them. And sir, who are you supporting today? Karnataka Bulldozers, of course. Yes, I am supporting to Karnataka Bulldozers team. I just thought, let's just bring you in, have all the fun here, and cheer Karnataka Bulldozers. 3 cheers for them. Woo! Hip hip, hooray! Hip hip, hooray! Hip hip, hooray! Hooray! Over to the commentators. Thank you. A lot of happy faces there. And why not? 163 for 5. Oh! Look at the power with which he's hitting. That's the end of 16th over. It's 167 for 5. तो 16 ओवर के बाद अब 167 पे 5 हैं, 4 ओवर बचे और कमेंट्री बॉक्स में अब मेरे साथ आए हैं अमोल मजूमदार। अमोल, ये तो
बड़ी बुरी तरह से पिटाई कर रहे हैं। मैं सुन रहा था आपको अतुल, आप कह रहे थे एबी डिविलियर्स के बारे में 31 बॉल में उन्होंने शतक जड़ाया आज, पर ये